कोचिंग जाने वाले रास्ते में नाला का पानी कुछ ऐसे भर जाएगा ये मैंने कभी सोचा नहीं था। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है अमी। तो आप सभी लोगों को स्वागत है मेरे और एक नए मिनी ब्लॉग में। अभी बजे सुबह के 6 और मैं जा रहा हूँ हमेशा की तरह इंग्लिश क्लास के लिए। तो फटाफट से चलते हैं और एलेक्स को लेकर निकलते हैं इंग्लिश क्लास की तरफ। अभी निकल चुके हैं एलेक्स साथ, अभी पहुंच चुके हैं इंग्लिश क्लास और 1 घंटे क्लास के बाद हम लोगों की छुट्टी हो जाती है। तो हम लोग घर की तरफ निकल जाते हैं और रास्ते में देखो गाइस यहाँ पे नाला का काम चल रहा है और पूरा देखो गाइस यहाँ पे नाला का पानी लीक हो गया है, तो पूरा पानी भर गया है। यहाँ पे ये सब सीन देखने के बाद हम लोग निकल जाते हैं घर की तरफ और एलेक्स चले जाता है अपने घर की तरफ और मैं आ जाता हूँ अपने घर की तरफ। और 12 बजे मैं निकल जाता हूँ हेयर कट कराने के लिए। तो अभी मैं जा रहा हूँ अर्श के घर पे, क्योंकि अर्श के घर के बगल में ये है हेयर कट का दुकान। तो अभी आ चुके हैं अर्श के घर पे और अर्श के घर पे आता हूँ तो अर्श को देखता हूँ कैंपा पी रहा है, तो मैं भी पीता हूँ और कैंपा पीते पीते हम दोनों आते हैं बाल कटाने के लिए। बाल कटा के मैं निकल जाता हूँ अपने घर की तरफ। आज के वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना गाइस।